हाय एंड वेलकम टू HS कम्युनिटी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल हंगरी स्पिरिट्स में। तो आज के एपिसोड ने रुलाया, बिल्कुल रुलाया। इतने अच्छे सीन थे मान के, ऐसा लगा कि हम पुराने मान को मिल रहे हैं। मगर जो रुलाया तो सवाल भी पैदा किए, तो बहुत सारी बातें हुई हैं आज के दिन। अब आपके रिव्यूज की बारी है, तो हमारे जो HS कम्युनिटी के पायनियर मेंबर्स हैं उन्होंने अपने अपने रिव्यूज भेजे हैं, तो वो मैं सुनाती हूँ, दिखाती हूँ। पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलिए देखते हैं पहले एबीगल का वीडियो। नमस्ते अंजू मैम और मेरे सब दोस्त को नमस्ते। मेरा वीडियोस और रिव्यूज पसंद करने के लिए सबको धन्यवाद। अंजू मैम, मैं इसलिए आपका चैनल ज्वाइन किया था क्योंकि मैं भी इधर कनाडा में अकेली हूँ, मेरे बच्चे हैं, लेकिन मेरा हस्बैंड हांगकांग में काम करता है। सो मेरा हस्बैंड पूछता मुझे कि व्हाई डू आई वॉच हंग्री स्पिरिट्स व्हेन मुझे हिंदी नहीं आती है। तो मैं इसलिए देखती हूँ क्योंकि मुझे lonely feel na ho. You mentioned yesterday in your live video about loneliness, so this is why I joined your channel and connected with your channel, is because I liked your content. You are very straightforward and true content, and I like the show Anupama. Mujhe aaj ka episode bahut achhi lagi, bahut emotional tha. So the episode started with Anuj trying to explain to Anupama that not to blame herself, you know, and to be brave. And then Anupama says, why did this happen? Why, you know? So then they say that the rule in America, they have the gun rule in America is true, that anybody can buy a gun in America, but there's an age restriction. But yeah, everybody can have, for the safety of people, they have the gun policy there that they can buy guns. And then they start talking, Anuj and Anupama, about why they allow this. Don't they know that, you know, if somebody's life can go, and once somebody's life is gone, what will they do? And then they discuss about the topic of, children playing video games these days, and, you know, learning from this game, which is also true. Yeah, these days generation kids don't like to play outdoors much as they want to be on their iPads or, you know, the gaming systems. I also have children who are like that, but I encourage my son to go outdoors and, you know, play more outside when the weather is okay. But when it is snowing here, then it is not like always the kids cannot play outside, because here 6 months is winter and only 2 months of good summer weather. So that is why children mostly suffer from vitamin deficiency, and mostly they play games indoors on, you know, computers. Yeah, so then Anuj and Anupama continue to talk about, you know, that why do children get involved with, you know, guns and everything due to, the wrong friends or in the wrong company, and, you know, sometimes with the parents. So that is also very true, that children, if they are in the wrong company, they have wrong influences, they can go astray. So it's the parents' duty to, you know, guide them. And then he talks about, saving Pari and Aradhya from going through that trauma, because, you know, children suffering from trauma also can go in a bad way, or, you know, do something to themselves. And then he says, Aradhya, like Anuj says, Aradhya needs to be, you know, it needs guidance. Yeah, now you're thinking, Anuj. Shruti, the doctor says that Shruti's condition is critical, and Aradhya hears this, then she lashes out on Anupama that she, what does she want? She left them. Why does she keep on saying that 5 years ago, why she left them and went crying? She doesn't remember. She was the one when she was little said that she hates Anupama.
Anyway, that's the past story. And are there like lashes the whole time? Anuj again trying to control her but couldn't control her. And Anupama listens to this and then backs up. And she's like almost in shock and she's moving back. I think Anuj is trying to, you know, tell her to stop. But Anupama wants to leave actually. Yeah, so Adya actually, what to say, starts, you know, lashing out all her temper. And then Anupama, like, is in shock listening to that. And, you know, she says, why did you come? You spoiled the wedding celebrations. Now you took Shruti to the verge of, you know, getting killed. And Anupama's moving back. Anuj is trying to, you know, look at her to stop her. Again, Anuj is not going behind her. Then Anupama goes out. And, you know, then she starts thinking about the scenario. Adya is, you know, lashing out. Then she looks at happy moments also. So she's like looking at one section where Adya is, you know, aggressive and angry on her. And another section she's looking that Adya is happy with her. So she's in two minds. And then after that, I think she decides like and goes back. So Deepu is also there. Deepu comes, but he sees Adya, you know, shouting on Anupama. And he thinks this is not the right time to interfere in the family. He calls his mom. His mom asks if he met them, Anupama and Anuj. Then Deepu says, no, you know, that's their family matter. I didn't want to interfere, but I'll stay over here if they need me. Yeah. And then Anupama, like, is sitting over there. And Anuj comes and sits next to her. Yeah, so this scene was very nice and very beautiful. You know, it looks very normal, like, you know, a husband and wife sitting and talking. And then Anupama is like sitting, she's crying, and Anuj sits down, and, you know, Anuj talks to her, and Anuj is asking, you know, Anuj says sorry for Adya's behavior. And then she says, why are you saying sorry to me? It's very, you know, you don't need to say sorry to me. And then he asks Anupama, like, how are you doing? What about your sorrow? No. So Anupama will say that, you know, Adya, everybody thinks that Adya is too angry, aggressive, why she's being angry, but nobody knows how much of pain she's. Yeah, so Anupama is like tells Anuj that I don't know why people are saying that, you know, Adya is getting angry and aggressive and shouting, but no one is looking at her pain, you know, and understanding how much of pain and suffering she's gone through. Yeah, we all understand she's gone through trauma, she's gone through pain, and, you know, you left her when she was 7 years old. Anuj could not handle her, but that does not give her the right to misbehave all the time. I understand that kids go through this, but children should also know that they cannot, you know, misbehave to everybody. And the main basic thing is that the child should not have the right to you know, make their father and mother do things their way. She wants their mom to separate, her dad to separate, so a child should not do that. Who's the parent here, Adya or Anuj and Anupama? So I do not agree to this point that you know, just because she's in lot of, and yes, many children go to a lot of pain, but that does not give them the right to constantly behave the way Adya was behaving. And then Anuj asks Anupama, what about your pain? So Anupama will say, I'm used to it, and, you know, so what about me? So it shows that, you know, she's like completely given up on herself because she's alone. And Anuj again is looking at her and sad. Yeah, then I think Anuj will tell her, I didn't understand this really well, but Anuj will tell Anupama that by you crying, you think that you are crying and, you know, trying to cover up all your pain. Don't you know that even when others are seeing you, basically he's saying that when I see you cry, I am also crying. What a wonderful scene. And then she looks at him, and then she will try to, you know, change the topic again. Anupama is trying to remind Anuj that, oh, Shruti is a very nice person. She's a good mother. And, you know, she loves Adya. And Anuj will say, yes, Adya loves her a lot. They're BFFs. And Anupama will say, yeah, I know that. And Anupama is trying to change the topic here. Okay, and then Anuj is like trying to think. Then Anupama will say, can we talk something else, please? Yeah, then he tells Anupama that, you know, they offer counseling in the hospital here. So Adya has gone for counseling because of all her, the incident and trauma, and they do counseling. Now they're thinking of counseling. Actually, she needed counseling the time she started having trauma. Now it is too late. The child won't open up at this age. It's very difficult to get the child to open up at a counseling session. Anyway,
So then they will both start talking so sweetly about the moment when Adya was little and she prepared a cake in a microwave, but she forgot to switch it on. And both, you know, Anuj, Anupama and Choti, first time in their life had to try a liquid chocolate cake. And then the next day their stomachs were all upset. They got diarrhea, each of them running. You know, that little moment was, they were remembering their moments together. And then Anuj says, that was perfect moment, three of us together. You know, he's trying to hint to Anupama that, look, that was our perfect moment. That is the moment I want. I want that perfect family for us. But Anupama, like, looks at him and, you know, then the doctor come and calls Anuj and that they want to see. And then the doctor tells, wants to talk, but Anupama is there and she notices that she has to leave. But then Anuj will say, no, she's family, she can stay. And then the doctor tells that Shruti cannot become a mother because of her uterus internally, she's hurt. And then Anuj says, oh, I can't tell this to Shruti. Yeah, then Anupama will also, you know, say that, oh, no mother should go through this, that they cannot become a mother. And Anuj will say, although Shruti said she doesn't want to be a mother, but still. Anupama will say, it's okay, you know, it's not necessary that she has to be a mother. She is a mother to Adya. And then the counselor speaks to Anuj and tells Anuj that Adya isn't saying anything. She's just saying Shruti and, you know, pops. And she's not opening up. So the counselor warns him that she's at a stage that she can do anything to herself, self-harm. So please be very careful with her. Otherwise, you're going to lose her. So let's see. There was no precap. Just hoping that, you know, Anuj would now seek Anupama's help to, you know, be. Yeah, so like I'm saying, hope that, you know, the next episodes go well. And Radhika Binuji, wishing your daughter Mimisha a happy birthday. And thank you, Anju ma'am, for a good feedback always from HS Public Voice. And Tina ji, I hope your hand is good. And praying for your father and you. थैंक यू ऑल, गुड नाइट, लव यू ऑल. थैंक यू सो मच एबी, आपने हम सबको इतना ऑनर किया कि हम मिलकर, यानी कि हमारा चैनल आपके अकेलेपन में आपका साथ दे रहा है. आपने बताया क्यों आपने ये चैनल ज्वाइन किया और आपको हमारा कंटेंट भी अच्छा लगता है. अनुपमा धारावाहिक आपको अच्छा लगता है और आपने आज का रिव्यू भी बहुत अच्छा दिया है. और बाकी आपके बच्चों को, आपके हस्बैंड को, सबको हमारी तरफ से नमस्कार. बच्चों को ढेर सारा प्यार. तो आपकी फैमिली जल्दी जल्दी हॉलीडेज ले और मनाए और साथ में यूनाइट होके रहे. कुछ ऐसा कुदरत चमत्कार करे कि आप अकेले ना रहें. तो क्योंकि यूनिवर्स है तो चमत्कार भी है, मेहनत भी है, सब कुछ है. सब जब मिल जाते हैं तो फैमिली एक होने से कोई नहीं रोक सकता. ये हमारी, यानी कि मेरी खास करके प्रेयर है. बाकी आपकी हिंदी के लिए तो मैं जरूर रोज ही तारीफ करती हूँ. आज भी आपने दो तीन और लाइन्स हिंदी की ऐड की है, तो उसके लिए बहुत बहुत बधाई कि आपकी हिंदी जो है इम्प्रूव हो रही है. तो आगे बढ़ते हैं और अगला ऑडियो सुनते हैं. नमस्ते अंजू मैम और मेरी सभी सखियों को भी नमस्ते. मैं रेखा सक्सेना बात कर रही हूँ. आज का एपिसोड माता पिता का बच्चे के प्रति कंसर्न और दो प्यार करने वाले दिल एक दूसरे को समझाते हुए पुरानी यादों में जीते हुए नजर आए. समाज की गलतियाँ, बच्चों के प्रति पेरेंट्स की उदासीनता, बच्चों और माता पिता के बीच का डिफरेंसेस, बच्चों की मानसिकता किसी इंसिडेंट के बाद क्या होती है, इसको डिस्कस किया गया. बच्चों के ट्रॉमा को ठीक से हैंडल करना बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर से किसी इंसिडेंट के बाद. और आध्या के साथ यही हुआ है. आध्या 5 साल पहले ट्रॉमा से निकल नहीं पाई और दूसरा ट्रॉमा आ गया. अनुज ने ट्रॉमा के डर से आध्या पे ज़्यादा सख्ती करना उचित नहीं समझा और श्रुति आध्या की हर सही गलत बात पर यस मैन बनी रही. 5 साल से आध्या ने क्या देखा? फैशन वर्ल्ड की चकाचौंध, पिता का हर बात पे एग्री करना, और यदि एग्री नहीं करता था तो श्रुति अपनी बातों से कन्विंस करके अनुज को मना ही लेती थी. यानी कि बच्चे के सामने ये एग्जाम्पल सेट हो गया कि पापा मेरी बातों को नहीं समझते और श्रुति मेरी बातों को समझती है, तो आध्या को श्रुति ही अच्छी लगेगी. मैंने इस सीरियल में देखा है कि अनुज आध्या को कुछ बातों के लिए मना करता है,
जैसे इंटरनेट का ज़्यादा इस्तेमाल करना, लड़कों को बेवजह फ़ोन करना और बेटाइम फ़ोन करना। लेकिन श्रुति मॉडर्न ज़माने का हवाला देके अनुज को चुप कर देती है। इधर हॉस्पिटल में डॉक्टर बताते हैं कि श्रुति की हालत ठीक नहीं है। ये बात आद्या सुन लेती है। फिर उसने अपना सारा गुस्सा, सारा ट्रॉमा अनुपमा पे निकाल दिया। अनुज भी लाचार बाप की तरह देखता रहता है। अनुपमा को इशारों में अनुज को आद्या के पास जाने के लिए कहा। अनुज मायूसी से उसे देखता रहता है और अनुपमा वहाँ से चली जाती है। अनुज कभी अपनी अनुपमा को देखता है और कभी आद्या को। सच में आज अनुज भी बहुत दर्द में है। उधर अनुपमा कभी छोटी के साथ हंसते हुए, खेलते हुए और कभी आद्या का गुस्सा बियर करते हुए देखती है। कभी कान पकड़ती है, कभी हंसती है और कभी रोती है। अनुपमा के दोनों इमोशंस देखने लायक थे, बल्कि कहें तो ये माँ के इमोशंस थे। उधर दिमाग से खाली सेल्फिश तोशु हमेशा की तरह अनुपमा को कोसता नज़र आया। तोशु कह रहा है कि अनु शादी कर रहा है, इसलिए मम्मी को लाइन ड्रॉ करनी चाहिए। तोशु, ये सोच उस समय कहाँ गई थी जब बनराज ने काव्या से शादी करी? तब अपनी माँ से क्यों नहीं कहा कि लाइन ड्रॉ करो, हम बड़े हो गए हैं, अब अपना घर देखो। जब अनुपमा ने छोटी को फ्रॉस्टर किया तो सबसे पहले तोशु को ही चिंता हुई कि मेरा बच्चा अब कैसे पलेगा। तब क्यों नहीं कहा कि आपकी शादी हो गई है, आपने बच्चा अडॉप्ट कर लिया है, अब आप लाइन ड्रॉ करो। जहाँ तक घर में रखने की बात है तो तुमने तोशु कोई एहसान नहीं किया है। एहसान तो अनुपमा ने तुम पे किया है, तुम तो सिर्फ मेड बना के लाए हो। लेकिन ये बैल बुद्धि तोशु क्या समझेगा? ये बनराज, तोशु और पाखी परले दर्जे के सेल्फिश लोग हैं, इनको तो भगवान भी नहीं समझा सकता। अनुज अनुपमा दोनों बातें कर रहे हैं और जब तीनों साथ होते हैं तो वो कैसे एंजॉय करते थे इस पर बात कर रहे हैं। वो छोटे छोटे खुशी के मौके याद कर रहे हैं। बहुत अच्छा लगा। अनुज ने बताया कि हॉस्पिटल में साइकेट्रिस्ट है जो आद्या का ट्रॉमा ठीक करने की कोशिश करेंगी। अनुज अनुपमा को आद्या के बिहाव पर सॉरी बोलता है। तब अनुपमा बोलती है, ये उसका गुस्सा नहीं, दर्द था, और दर्द के लिए मरहम मांगा जाता है, माफ़ी नहीं। अनुपमा आद्या के ट्रॉमे के पीछे छुपे दर्द को देख पा रही है। तभी अनुज अनुपमा से कहता है कि फिर तुम्हारे दर्द का क्या? अनुपमा कहती है कि मुझे दर्द की आदत पड़ गई है। सही कहा अनुपमा ने, उसको दर्द के अलावा मिला क्या है? 26 साल की घुटन भरी जिंदगी, बच्चों की बदतमीजी, जिम्मेदारियों का बोझ, बनराज और बाकी ताने, अनुज से शादी होने के बाद भी उसको क्या मिला? कुछ दिनों के अनुज के प्यार के अलावा बरखा, अंकुश और अधिक की साजिश, अनुज का एक्सीडेंट और कोमा में जाना, माया का अनुपमा की जगह लेने की कोशिश करना, मालती देवी का अनुपमा से दुश्मनी की हद तक जाना, और फिर वो एक्सीडेंट जिसने अनुपमा को एक कमरे में बंद किया, और उसकी जगह, अनुपमा की जगह यदि कोई और होती तो टूट ही जाती। इधर डॉक्टर बताती है कि श्रुति कभी माँ नहीं बन सकती। ये बात अनुज अनुपमा के लिए एक सदमे की तरह थी। दोनों बहुत भावुक हो रहे थे। अनुज को साइकेट्रिस्ट भी बुलाती है और आद्या की कंडीशन के बारे में बताती है कि वो अपने आप को हार्म भी कर सकती है। कैसी साइकेट्रिस्ट है ये? उसका इलाज करने की जगह उसकी बीमारी बता रही है। अरे इलाज करो, यानी अनुज को एक और ट्रॉमा। जो काम साइकेट्रिस्ट नहीं कर सकती है, अगर मौका मिले तो अनुपमा आद्या को ठीक करके दिखा देगी, अगर उसको मौका मिले तो। बनराज घर वापस इंडिया पहुंच चुका है, लेकिन पता नहीं आज मुझे उसके बारे में बात करने का बिल्कुल दिल नहीं कर रहा, क्योंकि आज मेरा मन भी मान के इमोशंस से भरा हुआ है। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू वेरी मच अंजू मैम।
थैंक यू सो मच रेखा जी आपके ऑडियो के लिए, और आपने शुरू में ही जो बात कही वो बहुत सही थी कि जब भी ये चीजें होती हैं, जैसे अनुज और आपने श्रुति की बात की है कि जिस चीज के लिए अनुज मना करता था और श्रुति उस बात को हाँ कहती थी कि नहीं बच्चे ऐसा करते हैं, तो वहीं पे बच्चे को एक पेरेंट अच्छा लगना शुरू हो जाता है ज्यादा और दूसरा कम अच्छा लगना शुरू हो जाता है। ये नॉर्मली टेंडेंसीज हैं हर कपल के बीच की कि बच्चे के सामने ही डिस्कशन शुरू हो जाते हैं कि ये अच्छा है ये बुरा है, जो कि नहीं होनी चाहिए। तो बहुत अच्छा पॉइंट आपने अंडरस्टैंड किया है। बाकी सही कहा आपने कि वनराज के बारे में आज बात करने का मन नहीं है, क्योंकि मान मोमेंट्स को हम दिल से इंजॉय कर रहे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आगे बढ़ते हैं, अगला ऑडियो सुनते हैं। नमस्कार अंजू मैडम, मैं बलदेव जालंधरी। आज का एपिसोड मैडम काफ़ी इमोशनल था, तो बीच में शुरू में उसमें शाह परिवार की जो घटिया पंथियाँ भी फिर से उनकी भी एक झलक दिखाई दी। तो पहले तो उसके बारे में बात करना चाहता हूँ कि केंजल जो है तोशु को उस तरीके से नहीं कह रही, वो आराम से नहीं तोशु ऐसा नहीं था, तोशु वैसा नहीं था, मैं नहीं भेजा था, वो कहे ना उसका जवाब दे। जब वो कहता था कि मम्मी को किसने रखा, रखा का मतलब क्या है भैया, हमने बुलाया है बार बार मम्मी को अपनी गर्ज के लिए। तो ये सब चीज़ें जो है, खैर इससे तोशु से तो उम्मीद ही क्या है। आज वो चाहता है कि अनुपम वहाँ पे ना जाए, अभी तो आगे आगे देखिए कि ये जब अनुपमा का उधर अब जाहिर सी बात है ज़्यादा झुकाव होगा तो ये तोशु और ज़्यादा तिल मिलाएगा। तो खैर इनको इतनी तवज्जो क्यों देनी। तो अनुज और अनुपमा का सीन जो वो बेस्ट मोमेंट था, जब वो साथ में बैठे साथ में बातें की, वो पुरानी बातें कर रहे हैं, अभी की आध्या की बातें कर रही हैं, अनुपमा अभी भी आध्या के दुखों को कह रही है कि हाँ समझना चाहिए कि सबको लगता है कि वो बदतमीजी करती है, मगर वो जो झेल रही है, लेकिन क्योंकि अनुपमा ने ये नहीं देखा कि वो झेल झेलने का बीच में वो ड्रामा भी कर चुकी है, तो अब क्या कहें, ऐसा भी कोई बड़ा कांड नहीं हुआ। हाँ इस बात का अगर झेलना ये है तो इसके साथ वो तो उससे आधी भी बच्ची नहीं है दूसरी, वो भी तो साथ में थी वहाँ पे ना। तो खैर इसके ऊपर ज़्यादा मैं चर्चा ना करते हुए वापस आता हूँ मान के ऊपर। अनुज ने आज अनुपमा को ये बात बहुत सही बात कही कि जब उसने कहा कि अनुज ने कहा कि तुम्हारे दर्द का क्या, वो आध्या के दर्द की जब बात कर रही कि तुम्हारे दर्द का क्या, तुम्हारा दर्द तो सबसे बड़ा है, वो कहती है कि मुझे आदत पड़ गई। अनुज कहता है कि ये आदत जब है फिर फितरत बन जाती है। आंखों को आंसुओं की कुछ ऐसा उसने डायलॉग बोला, फितरत मतलब आपका एक स्वभाव बन जाता है, बेसिक स्वभाव बेसिक नेचर जो होती है कि रोने की दुख झेलने की, कि भैया फिर यूनिवर्स भी कहता है कि चल ये इसको तो आदत ही है, इसको तो फर्क नहीं पड़ेगा, इसको दे दो सारे दुख। नहीं ये नहीं होना चाहिए, इसीलिए अनुज ने ये बड़ी ही बढ़िया बात मुझे पसंद आई जो अनुज ने कही अनुपमा को वो उसको फितरत नहीं बनाना। क्यों क्यों सारे दर्द सारे दुख तुम्हारी ही झोली में आए। तो जो बात करते कि पुराने दिनों की कि तब सब कुछ कितना सही था, वो कहता है कि क्योंकि हम तीनों साथ में थे इसलिए। ये अनुज का साफ साफ इशारा है मैडम के, आज भी अगर वो तीनों साथ में होंगे तभी सब कुछ ठीक हो सकता है। वो आध्या बच्ची है या बेवकूफ़ है उसको ये नहीं समझ में आ रहा। वो कहती है कि हमारी फैमिली परफेक्ट हो गई थी श्रुति के आने से, भैया अपने बाप को तो पूछ के देख, क्योंकि तुम सिर्फ खुदगर्ज हो गई हो, सिर्फ अपने बारे में सोच रही हो, आसपास देख ही नहीं रही हो, इसके लिए तुमको लग रही है फैमिली परफेक्ट। अगर ध्यान से अपने पिता को समझा होता तो तुमको नहीं लगती ये चीज़। आज भी अगर अनुपमा इनकी ज़िंदगी में वापस आती है तो ही ये परफेक्ट ये सब तीनों हो सकते हैं, क्योंकि अनुपमा को
संभालना आता है। अनुपमा अगर साथ में इनके अभी रहेगी, रहना शुरू कर देगी, तो ये आद्या के सब पैनिक अटैक्स ठीक हो जाएंगे। वो जो आज एक जोकर, माफ़ कीजिएगा मैं इस लैंग्वेज के लिए, वो दिखाई थी वो डॉक्टर जो काउंसलर, तो वैसे हजार काउंसलर ले आओ तो ये आद्या ठीक होने वाले नहीं है। उसकी सिर्फ और सिर्फ काउंसलर और डॉक्टर एक ही है, वो है अनुपमा। तो देखिए आगे कहानी किस तरफ मोड़ लेती है। धन्यवाद मैडम। थैंक यू सो मच बलदेव जी आपके ऑडियो के लिए। और बहुत पते की बात कही है आपने कि अगर आप किसी चीज को अपनी आदत बना लो, जैसे कि अनुपमा को अनुज ने कहा कि फिर रोने की फितरत बन जाती है, तो जब आदत बना लो तो एनवायरमेंट भी आपको वही चीज पे बैक करता है, क्योंकि आप दर्द सहने की आदत बना चुके हो। तो बहुत बढ़िया आपने इस चीज को एक्सप्लेन किया है, थैंक यू सो मच। तो आगे बढ़ते हैं, अगला ऑडियो सुनते हैं। गुड आफ्टरनून अंजू मैम, राधिका बीनू बोल रही हूँ। गुड आफ्टरनून टू ऑल माय लवली फ्रेंड्स। आज का एपिसोड देखा, अच्छा लगा। आज का एपिसोड में जहाँ अनुज और अनुपमा बात कर रहे थे, जो वीडियो गेम्स का ऐसा बच्चे लोग ऐसा शूटिंग का ऐसा दिखते हैं, इस बात में मैं बोलना चाहती हूँ, वीडियो गेम्स आजकल के बच्चे बहुत बच्चे देखते हैं, खेलते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है। देर इज़ थिंग दैट इट शुड नॉट गो बियॉन्ड, टू मच इज़ टू बैड। तो हम अपने लिमिट में खेलते हैं तो उसमें कुछ बुराई नहीं रहता है। आजकल के बच्चे तो मोबाइल में या पीएस स्टेशन में, मेरे दोनों बच्चे खेलते हैं, उनके पास PS5 है और कैसेट्स है, वो फ्री टाइम में वही खेलते हैं, पर लिमिटेड में खेलते हैं। सब एवरीथिंग शुड बी ऑन लिमिट, ऐसा बोलते हैं ना, जैसा अमृत है करके ज़्यादा पिए वो भी विष हो जाता है। तो टू मच इज़ टू बैड, तो लिमिट में कुछ भी, जो भी लिमिट में रहे तो अच्छा ही रहता है। और माँ बाप को भी उनके ऊपर थोड़ा ध्यान रखना ही चाहिए। और आज आद्या जब ही अनुपमा के ऊपर भड़की, जिस तरह से बोल रही थी, बदतमीजी से मुंह बना के और उंगली दिखा के, बहुत बदतमीज लड़की है भाई ये, कि आपके वजह से शूक, उसको उतना, इतनी बड़ी बड़ी बात करती है, उसको उतना समझ में नहीं आता है इसमें अनुपमा की क्या गलती है। बात बात में अनुपमा है करके सब गलती उसके ऊपर थमा देने का, सबका ठेका उसने ले रखा है जो। और अनुज भी उसको समझाता नहीं है, तभी ट्रोमा है करके। और शुक्र है अनुज को आज ज्ञानोदय हो गया कि काउंसलर है ये हॉस्पिटल में, और आद्या को काउंसलिंग के लिए भेज दिया। इतना वेल एजुकेटेड बिजनेस टाइकून अमेरिका में पला बड़ा, और अभी आने अमेरिका में 5 साल से रह रहा है, फिर भी उसको इतना बेसिक नॉलेज नहीं है कि ट्रोमा बोल रहा है कि डॉक्टर के पास, काउंसलर के पास दिखाए। और ये कैसा बोल रहा है कि यहाँ पे डॉक्टर है ये हॉस्पिटल में, अच्छा है कि कम से कम काउंसलर है। अरे ज़्यादातर सब, कौन से भी देश में रहने दो, सब हॉस्पिटल में काउंसलिंग का सेक्शन होता ही है, डॉक्टर अवेलेबिलिटी रहते ही हैं अकॉर्डिंग टू द पेशेंट, अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट ऑफ द हॉस्पिटल। आपको आज ज्ञानोदय आ गया, मुहूर्त निकल गया आद्या को काउंसलिंग के लिए भेजने के लिए। और वो डॉक्टर भी अजीब तरह की डॉक्टर है, एक ही बार में बोल दिया इतना सब कुछ, एक ही बार में कैसे बोल सकते हैं भाई, मैंने भी कहीं भी नहीं देखा है एक ही बार में बोलना। और जब तक तो आद्या तो मुँह ही नहीं खोली, तो कैसा मालूम पड़ गया, ये तो कोई अंतरयामी है, कौन से डिग्री पढ़ के आई है मालूम नहीं ये डॉक्टर,
कि ऐसा एक ही दम से बोल, इतना श्योरिटी के साथ बोल रही हैं कि उसको वो सुसाइड अटेम्प्ट भी कर सकती हैं करके। मैंने भी बहुत काउंसलिंग के देखे हैं, बहुत बार बुलाते हैं, एक बार में मालूम नहीं होता है, वो बहुत उनको टेस्ट करना पड़ता है, हर तरीके का टेस्ट करते हैं, जैसा पेपर देके कुछ भी स्क्रिबल करते हैं, लिखने को बोलते हैं, या उनको बिहेवियर टेस्ट करते हैं लिखने का टाइम, बहुत सारा मैंने भी देखा है। ये पहली बार ऐसा डॉक्टर देख रहे हैं। और यहाँ तोशु जिस तरह से बोल रहा है कि मम्मी को वहाँ क्यों जाने का ज़रूरत था, अरे तुम कौन होते भाई बोलने के लिए, तुम्हारे परमिशन पूछ के जाएगी क्या? और ये केंजल बोलती रहती है सिर्फ कि हमें भी जाने का था, हम नहीं गए। तुम बस बोलती रहो भाई, कुछ करो मत। उस दिन भी बोलते रहे कि हमें हॉस्पिटल पुलिस स्टेशन जाने का था, सिर्फ बोलने का ही काम है, बस कुछ करने का, कुछ सलूशन निकालने का कुछ काम ही नहीं है तुम्हारा, इतनी सेल्फिश हो तुम। और तोशु जिस तरह से बोल रहा है निकम्मा कि मम्मी को अनुज और उनके बीच में लाइन ड्रॉ करने का था। हाँ बिल्कुल सही कहा भाई तोशु तुमने, वो लाइन ड्रॉ तुम लोगों पे करने का था जब ही अनुपमा ने अनुज के साथ शादी की, तुम लोगों के रिलेशन के ऊपर लाइन ड्रॉ करने का था, वही किया नहीं, इसीलिए आज भुगत रही है। अगर वो लाइन ड्रॉ करके अपना ही फैमिली देखती तो आज ये दिन देखने की नौबत नहीं आती अनुपमा को। और यहाँ जहाँ श्रुति को गोली लगी है और डॉक्टर बोलते हैं कि वो माँ बन नहीं सकती है, अभी समझ में नहीं आ रहा है कि ये श्रुति को इतने पॉजिटिव दिखा रहे हैं। ये गोली तो कम से कम अनुपमा को लग जानी चाहिए थी, तभी कम से कम आद्या का बर्ताव देख सकते थे कि उसको क्या फील होता था। अभी आज और आगे की एपिसोड देखने की बहुत क्यूरियोसिटी है। थैंक यू अंजू मैम, आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच राधिका जी आपके ऑडियो के लिए, और बढ़िया बढ़िया पॉइंट्स आपने डिस्कस की हैं, खास करके जो आपने काउंसलर की क्लास लगाई है वो भी बहुत बढ़िया थी, तो थैंक यू सो मच। क्योंकि मैंने भी बहुत कुछ कहा है आज काउंसलर को लेके, क्योंकि वाकई में उस पर बात करना बनता था, तो थैंक यू सो मच राधिका बीनू जी आपके इस प्यारे ऑडियो के लिए। आगे बढ़ते हैं, अगला ऑडियो सुनते हैं। नमस्ते अंजू जी और मेरे सभी प्यारी बहनों को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्ते। आज का एपिसोड देखा अंजू जी, और सुबह का रिव्यू भी देखा आपका मैंने। तुम खुद को परेशान मत करो, लोग ऐसा क्यों करते हैं? बंदूक गन खरीदने के लिए लाइसेंस की जरूरत नहीं पड़ती है, इसलिए जिम्मेदार हम पेरेंट्स ही है। वो खून खराबा मार धाड़ वाले वीडियो गेम खेलते, और एक दिन ऐसे जो आज श्रुति के साथ हुआ वैसा होता है। सही कहा, बच्चों पर पढ़ाई का बोझ डाल देते लेकिन उन्हें जिंदगी जीने का तरीका नहीं सिखाते। बंदूक की एक गोली परिवार उजाड़ देते हैं, उनकी खुशियां बर्बाद कर देते हैं। एक बार जान चली गई तो फिर नहीं मिलती। बंदूक लेकर निकलने वाले भी इन्हीं बच्चों में से एक होते हैं। सही कहा, एक हादसा बच्चों की जिंदगी पर छाप छोड़ जाता है। आद्या परी और बाकी बच्चों पर जिंदगी भर छाप छोड़ देगा। ऐसे बच्चे को अलग तरीके से हैंडल करना पड़ता है, उन्हें प्यार और केयर की जरूरत होती है। ट्रॉमा को और डर को अच्छी तरह से देखभाल की जरूरत है। यही बात अगर 5 साल पहले मैच्योरिटी से हैंडल की होती तो आज आप दोनों अलग नहीं होते। वाह बेटा, ले लो अपनी जान, तुम्हारे जैसी बदतमीज लड़की किसी की भी नहीं होनी चाहिए। इसने पाखी से भी 4 कदम आगे निकल गई। आज मुझे वो भी सीन याद आ गया जब राखी से पहले अनुपमा के साथ जिस तरीके से पाखी ने बदतमीजी की, और दूसरे दिन राखी वाले दिन पाखी अनुज के घर गई थी, तब अनुज का गुस्सा हमने देखा था। आज वो गुस्सा कहाँ गया अनुज का?
वो कुछ भी नहीं बोल पाया। आद्या बोलती गई बोलती गई। अनु सिर्फ चुप रहो बोला, उसके आगे कुछ नहीं बोल पाया। ये पाखी के से भी चार कदम आगे निकले, दीपू जी नहीं आगे आए। अनुज क्यों कुछ नहीं बोले। आज भी अनु ने अनुज को छोटी को संभालने के लिए कहा, तुम्हारे पॉप्स कितना खुश है देख रहा है, हमने जो खुशी अनु के साथ रहने पर होती है। श्रुति के साथ सिर्फ झूठी हंसी हंसते हैं। सही कहा दीपू जी ने कि माँ और बेटी के बीच आना ठीक नहीं लगा, लेकिन मैं यहीं बाहर हूँ, बीजी उन्हें मेरी जरूरत पड़ी तो मैं यहीं पर हूँ, आप चिंता मत कीजिए मैं यहाँ हूँ। वाह तोशु, बहुत जल्दी मम्मी की याद आ गई। दो दिन पहले रेस्टोरेंट बंद हुआ था तब मम्मी बोझ थी, आज तुम्हें अपने कन्वीनियंस के हिसाब से मम्मी चाहिए। क्यों, परी के माँ बाप तुम दोनों हो तो संभालो अपनी बेटी को, अब ये काम भी अनुपमा ही करे, तुम सिर्फ निकम्मे और नाकाराई रहोगे और अपनी बीवी पर डिपेंडेंट रहोगे, अपनी जिम्मेदारी भी समझोगे। कभी जब समर के टाइम पर लड़ना था तब तो डर के मारे छुप गए थे। एक बात तो सही कही तो सुने कि आद्या मम्मी से सीधे मुंह बात नहीं करती, तो उन्हें वहां रहने की क्या जरूरत थी। अरे एक इंसानियत के नाते भी इंसान वहां रह सकता है, लेकिन तुम क्या समझोगे कि इंसानियत और रिश्ते क्या होते हैं जिसने कभी रिश्तों की कदर ही नहीं की। लेकिन तोशु भी सेल्फिश है। किंजल ने बिल्कुल सही कहा कि आज मम्मी ने फिर से हमारी परी की जान बचाई, मैं कुछ नहीं कर पाई, कहीं आद्या मम्मी को गलत ना समझ ले। चलो, श्रुति को आईसीयू में शिफ्ट किया और छोटी को काउंसलर के पास भेजा। बस अनु, इतना भी सहने की जरूरत नहीं है। सही कहा अनु ने कि छोटी की बदतमीजी दिखती है लेकिन उसका दर्द नहीं दिखता, वो अब अपनी मम्मी को खोने से डरती है। जो दर्द मेरी छोटी ने सहा है वो किसी भी बच्चे को ना सहना पड़े। अनुज का कहना कि तुम्हारा दर्द, मुझे दर्द सहने की आदत है, मुझे फर्क नहीं पड़ता, दर्द सहना फितरत बन जाती है। जो इंसान उस दर्द सहने और रोते हुए देखता है उसकी आंखों में भी आंसू आ सकते हैं, उसकी आंखों से भी आंसू बह सकते और बहते हैं। तो कपाड़िया जी, 5 साल पहले अनु के आंसू नहीं दिखे आपको। श्रुति जी बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी माँ है, मैंने वहां देखा था, वो छोटी के लिए बहुत डर गई थी, वो छोटी से बहुत प्यार करती। हाँ, वो उसकी माँ ही नहीं BFF है, बेस्ट फॉरएवर फ्रेंड है, वो बहुत क्लोज है उसके। सुनिए ना, हम कोई और बात करते हैं। ध्यान थोड़ा इन सब से हटा हट जाएगा। तब अनु का कहना कि एक बार छोटी ने हमारे लिए केक बनाया था लेकिन उसे गैस अलाउड नहीं था, तो वो माइक्रोवेव में बना रही थी लेकिन वो ऑन करना भूल गई थी, और हमने लिक्विड केक खाया था जो हमें भारी पड़ गया था, क्योंकि हम तीनों साथ बेड से वॉशरूम से बेड पर लेटे हुए थे और हू हा कर रहे थे, लेकिन उस दिन हम तीनों पूरा दिन साथ थे, परफेक्ट फैमिली थी ना। अनुज का कहना, आज इन दोनों का सीन बहुत अच्छा लगा, सच में ये लोग पूरी तरह से अपने पुरानी यादों में खो गए थे, बहुत अच्छा था वो सीन। लो, नर्स आ गई, डॉक्टर ने बुलाया है। नर्स ने कहा, वाह अनुज, हे फैम। जब डॉक्टर अनुपमा को देख रही थी तब उसने कहा, इट्स फैमिली, अच्छी लगी ये बात, आप बता सकती है। डॉक्टर ने बता दिया कि वो कभी माँ नहीं बन सकती। अनु, उसने मुझसे कहा था कि वो माँ बनना चाहती थी लेकिन उसने कहा था कि उसे बच्चे नहीं चाहिए, मैं ये बात उसे कैसे बताऊंगा। हर औरत के पास ये मौका और चॉइस होनी चाहिए, ये डिसीजन उसका होना चाहिए। जब मैं ये बात श्रुति को बताऊंगा तब वो कैसे रिएक्ट करेगी, आई डोंट नो। जरूरी नहीं है कि औरत माँ बनके ही पूरी है, लेकिन माँ बनने का मौका हर औरत के पास होना चाहिए, फिर उसकी मर्जी कि वो माँ बनना चाहती है या नहीं चाहती, जो भी करना चाहती है। लेकिन श्रुति जी से ये मौका छीनकर अच्छा नहीं किया। कान्हा जी, जब सामने अंधेरा हो
रास्ता ना दिखाई दे रहा हो तो बस अगले कदम पर ध्यान देना चाहिए कि श्रुति जी बच जाए, यही चाहते। अध्या का काउंसलिंग पूरी हो गई होंगी, मैं छोटी को लेकर आता हूँ, फिर हम घर चलते हैं। यहाँ पर नहीं रुक सकते, जब तक ऑपरेशन चल रहा था तब तक रुक सकते थे। आज जब अनुज का काउंसलिंग, डॉक्टर की बातें मुझे बहुत ही अजीब लगा। अब तो ये अनुज सुखी शादी करवा कर ही रहेगी मेकर्स। अंजू जी, आद्या ने तो अनुपमा को अनुज और श्रुति से मिलने भी नहीं दिया, तो उसके घर घर कैसे रहने देगी? जब 5 साल पहले का ट्रोमा आज भी चल रहा है, अब ये नया ट्रोमा आ गया। एक बार मैं कोई भी डॉक्टर इतना सब क्लियर से कैसे बता सकता है? इस बार बुधवार को भी 6 बजे अनुपमा आने वाला है, रात को 10 बजे भी। सहपरिवार इंडिया आ गया। लो, फोन किया तो तोशु ने बताया कि परी के स्कूल में फायरिंग हुई है। अगर अनुज खुद अनु को अपने घर लेकर आएगा तब तो मजा ही आ जाएगा। तभी श्रुति भी देखेगी कि अनु छोटी और अनु तीनों कंप्लीट फैमिली है। सही कहा था ना आपने अंजू जी कि वनराज ने डिम्पी की शादी प्रतीक नाम के लड़के के साथ तय की है, लेकिन डिम्पी सा हाउस से भाग गई है। भाभी हमेशा अपने बेटे का ही साथ देती है, चाहे फिर वो गलत ही क्यों ना हो। उसने 2 लड़कों से मिलवाया था, दूसरे का नाम जीतू था। बापूजी खुद बोल रहे थे कि अभी थोड़ी देर पहले तूने जीतू से मिलाया डिम्पी को, अब तू प्रतीक को लेके आया है। तू ये कैसे कर सकता है? क्या अनुज ने कभी भी अनुपमा के इमोशंस बताए इन 5 सालों में? सॉरी, क्या अनुज ने कभी भी अनुपमा के इमोशंस बताए इन 5 सालों में? अनुपमा ने जिंदगी भर दर्दी सहा है एंड इस शो में उसे विलन भी बना दिया, फिर भी आद्या छोटी बच्ची उसकी शू का दर्द पता चलता है, बट अनुपमा का कभी नहीं चलता। दोनों को ही अनुपमा ने दोनों को ही जाकर कवर तो कर लिया था, अब क्या स्पाइडरमैन बनकर सीधे शूटर तक पहुंच जाती? आद्या से यही उम्मीद थी, गुस्सा नफरत बदतमीजी। लेकिन इस बार अनुज अनुपमा पर इल्जाम नहीं लगा रहा है, उतना काफी है। आद्या को संभालने में वक्त लगेगा। लास्ट टाइम अनुज के इल्जामों से टूट गई थी वो, शुक्र है इस बार वैसा कुछ नहीं है। वनराज को खुद को गलती करनी है और इल्जाम किस पे लगाना? अनुपमा को। क्यों अनुपमा को फोन करके बोल रहा है कि तुमने डिम्पी को भड़काया और तुम उसे अमेरिका बुला रही हो? बोल रहा है वो, अमेरिका कैसे जाएगी? सच में वनराज कभी नहीं सुधरेगा। सबको अपने कन्वीनियंस के हिसाब से अनुपमा चाहिए, सबको यूज करना आता है। उसकी तकलीफ से, उसके दर्द से, उसकी मुश्किलों से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। एक बात कहो अंजू जी, आज ना मान एक साथ बहुत अच्छे लगते हैं। मान को जल्दी से जल्दी साथ दिखाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। दोनों को एक साथ देखना चाहते हैं। आपका सुबह भी रिव्यू देखा है, सस्ती काउंसलर की गलत सलाह पे अनुज उठाएगा सही कदम। वो अनुपमा को अपने घर अब लेके जाएगा, क्योंकि उसने कल भी कहा था कि इस वक्त इस हालत में मुझे छोटी को छोड़कर मत जाना, और अनु ने भी कहा नहीं जाऊंगी, इसलिए वो वहीं पे हॉस्पिटल में दूसरी जगह बैठ कर रो रही थी। तब अनुज का उसके पास आना और उसे कहना कि मैं काउंसलिंग के पास उसे छोड़कर आया हूँ, उसे डॉक्टर के पास छोड़कर आया हूँ। और दोनों की जो भी कन्वर्सेशन हुई ना, बहुत अच्छी लगी। जब उसने कहा कि तुम्हारे दर्द का क्या, तो मुझे दर्द सहने की आदत है, अगर दर्द सहती रहोगी तो दर्द वो फितरत बन जाती है। तो कपाड़िया जी, आज आपने अपने अनु का दर्द समझा, बहुत अच्छा लगा। कम से कम आप इल्जाम नहीं लगेंगे अनुपमा पर, वो अच्छी बात है। आज के एपिसोड में अनुज अनुपमा की जो बातें हुई वो सीन बहुत अच्छा था, और बीजी और दीपू जी वाला भी, कि जिस तरीके से दीपू जी ने भी
इस सिचुएशन को हैंडल किया बहुत अच्छा लगा, वो नहीं आए सामने और तोसु तो कभी नहीं सुधरेगा और वनराज सा भी कभी नहीं सुधरेगा। लेकिन आज का एपिसोड मुझे सिर्फ अनुज अनुपमा वाला सीन ही अच्छा लगा। अब देखते हैं कल क्या दिखाते। मेरी सभी बहनों को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्ते। आज के लिए इतना ही, अब देखते हैं आगे क्या दिखाते हैं। लेकिन अनुज श्रुति और आद्या तीनों हॉस्पिटल में कपड़े चेंज किए हुए हैं, अनुज और आद्या के, और तीनों श्रुति के पास बैठे और उसे होश भी आया है और ये लड़की उसे मिलने नहीं देगी अनुपमा को श्रुति से और अनुज से भी, और रूठी बात करी। देखते अब क्या दिखाते। मेरे सभी बहनों को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्ते। वेल डन अनुज कपाड़िया, तुम ही हो जो अनुपमा को अच्छे से समझ सकते हो। ऑलवेज प्राउड ऑफ यू। थैंक यू अंजू जी, थैंक यू, और रानी महेंद्र जी इतने लवली कमेंट के लिए थैंक यू सो मच, थैंक यू दिल से। थैंक यू सो मच ख्याति जी आपके इतने बढ़िया ऑडियो के लिए, और बहुत अच्छे से आपने पूरे एपिसोड को एक्सप्लेन किया है और सही कहा आपने जो आपने तोशु के बारे में कहा है। बढ़िया है क्योंकि आप भी शुरू से ही ये देख रही हैं और पुरानी घटनाओं को, पुराने सीन्स को आप अपने ऑडियो में मेंशन करती हैं तो हम भी फ्लैशबैक में चले जाते हैं। तो थैंक यू सो मच आपके ऑडियो के लिए। तो ये थे दोस्तों आज के HS कम्युनिटी के रिव्यूज। कैसे लगे आपको जरूर कमेंट करके बताइएगा, और जिन्होंने अभी तक नहीं भेजे हैं वो भेजना चाहते हैं तो प्लीज भेजिए। नंबर नोट कर लीजिए, नंबर है 9833155523। इस नंबर पे भेजिए, बनिए हिस्सा अनुपमा के पब्लिक वॉइस वीडियो का। कीप वॉचिंग हंगरी स्पिरिट्स चैनल। थैंक यू सो मच। सब्सक्राइब टू आवर चैनल बाय क्लिकिंग द सब्सक्राइब बटन, क्लिक द बेल बटन एंड एंजॉय द लेटेस्ट अपलोड्स फ्रॉम आवर चैनल।